हेलो किड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ इन सभी कलर के नेम और बच्चों आपको बताने वाला हूँ इन सभी 2D शेप के नेम। आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, आप सब वीडियो को पूरा देखना। चलिए बच्चों, कलर के नाम देखते हैं। ये ऑरेंज कलर, रेड कलर, ग्रीन कलर, लाइट ग्रीन, येलो, ये है वायलेट कलर। और बच्चों ये है राइट ट्रायंगल। क्या है? राइट ट्रायंगल। ट्रायंगल। ये है क्यूब। सर्कल। ट्रैपेजॉइड। सेमी सर्कल। ऑरेंज कलर। राइट ट्रायंगल। रेड कलर। ट्रायंगल। ग्रीन कलर। क्यूब। लाइट ग्रीन। सर्कल। येलो। ये है येलो। ट्रैपेजॉइड। येलो। सेमी सर्कल। ये है सेमी सर्कल।